हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं संदीप और आप देख रहे हैं टेक आहार। तो दोस्तों, यदि आपने हमारे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब करें टेक आहार चैनल को एंड बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। तो फ्रेंड्स, आज का जो हमारा वीडियो है वो है छोटा सा वीडियो और एक छोटी सी इशू के ऊपर है और एक छोटे से प्रोडक्ट के ऊपर है। तो जैसा कि आपको पता है, मेरा जो थंडरबर्ड 350X है, मैं उसको क्लीन करने के लिए एक प्रोडक्ट को मंगाया और मैं नहीं चाहता था कि पानी का यूज करूं बिकॉज पानी इजीली अवेलेबल नहीं होता है। और मैं सर्विस सेंटर पे भी गया, वहां पे पता किया जब वो लोग ड्राई वॉश करते हैं तो कौन से प्रोडक्ट को यूज करते हैं। तो जनरली ये है वो प्रोडक्ट, मैं आपको दिखाता हूँ इसका नाम। और आपको सबसे पहले बता दूं, मैं किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट नहीं करता, उसका कोई प्रमोशन नहीं करता। और मैं क्यों बनाता हूँ वीडियो, क्योंकि जब मैं किसी चीज को यूज करता हूँ और मुझे ऐसा लगता है कि ये प्रोडक्ट यूजफुल है और मैं आपके साथ शेयर कर सकता हूँ, तो इसलिए मैं सिंपली वीडियो बनाता हूँ। यदि आपको कहीं पानी इजिली अवेलेबल नहीं हो रहा है तो आप इससे भी अपने बाइक को क्लीन कर सकते हैं। तो ये आपके ऊपर है, आप किसी चीज को यूज करें ना करें। बट जो मुझे अच्छा लगता है, कुछ प्रोडक्ट अच्छा लगा तो मैं सोचता हूँ कि चलो आपके साथ शेयर कर लूं। और ये तो है एक प्रोडक्ट जो कि है विस्टो नाम का, और सर्विस सेंटर में ड्राई वॉश के लिए इसके बड़े कंटेनर को लोग यूज करते हैं। एक्चुअली मैं जब देखा कि ड्राई क्लीन अच्छा एक ऑप्शन है, आप पानी को सेव कर सकते हैं। और यहाँ पे जैसे लिखा हुआ है कि थैंक यू फॉर सेविंग वाटर, तो यार यदि आप भी सेव कर रहे हैं, आपको पता है कि एक बार जब आप बाइक को क्लीन करते हैं तो कितना सारा वाटर लगता है, कितना सारा पानी वेस्ट होता है यदि आप बाइक को क्लीन करते हैं। ठीक है, आप महीने में एक बार यदि क्लीन करते हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं है यार, बट आप हर वीक यदि आप क्लीन कर रहे हैं तो क्यों ना इस प्रोडक्ट को यूज करें। और मैंने एक बार अप्लाई किया, आपको क्लीन करने से पहले का वीडियो और क्लीन करने से बाद का वीडियो, वो दोनों वीडियो आपको मैं दिखाऊंगा अभी, तो आपको समझ में आएगा कि इससे क्लीन होता है या नहीं होता है। उसके बाद एक छोटा सा इश्यू है, मैं फेसबुक पे और बहुत जगह देखा, कुछ एक वीडियो छोटे छोटे क्लिप पड़े हुए हैं जहां पे 350 थंडरबर्ड X का साउंड है। और सेम प्रॉब्लम मेरे साथ भी आया। मैं भी अभी राइड पे गया था, राइड से आने के बाद वो साउंड शुरू हुआ और मेरी जो बाइक है वो अभी चली है 2200 किलोमीटर। साउंड है वो मैं आपको दिखाता हूँ साउंड कहाँ से निकलता है। चैनल को सब्सक्राइब करना ना करना आपके ऊपर है। मेरा मोटो है कि जो इशू मैं फेस कर रहा हूं वो इशू आप ना फेस करें। जो चीज मेरे ऊपर बीती वो आपके ऊपर ना बीते, इसलिए मैं एक्चुअली वीडियो बनाता हूं। ये जो प्रोडक्ट है, मैं फिर से बोल रहा हूं, मैं किसी प्रोडक्ट का एडवर्टाइजमेंट नहीं करता हूं। यदि मुझे वो प्रोडक्ट अच्छा लगता है, इसके बाद आप देखेंगे एक हेडफोन है, अगेन मैं उसमें यही सेम चीज बोल चुका हूँ कि मैं उसका एडवर्टाइजमेंट नहीं करता हूँ। यदि प्रोडक्ट अच्छा है तो क्यों ना बताया जाए आपको, और क्यों ना आप उसे यूज करें। एक बात यह है, यदि आपको हमारा चैनल अच्छा लगा तो प्लीज सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, लाइक करें और अपने फ्रेंड को शेयर करना ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, अभी के लिए बस इतना ही। हम लेते हैं आपसे विदा, आपको करते हैं अलविदा। जय हिंद, जय भारत।